नमस्कार दोस्तों, आशा है आप स्वस्थ और प्रसन्न होंगे। आज हम करने जा रहे हैं भर्सिका प्राणायाम। ये प्राणायाम वैसे तो सर्दियों में ही किया जाता है, लेकिन सुबह की अमृत बेला में और अपने सामर्थ्य अनुसार इसको हम कर सकते हैं। जो बिल्कुल नए इसको करेंगे उनके बारे में मैं पहले बता दूंगा किस गति से करना है। लोहार की धोकनी की भांति श्वास को लेना और छोड़ना ही भर्सिका कहलाता है। जिस प्रकार सोने पर जमा हुआ विकार या मैल सुनार की भट्टी में जाने के बाद शुद्ध हो जाता है, उसी प्रकार इसको करने के पश्चात हमारा शरीर, नस नाड़ियाँ सब शुद्ध होकर कुंदन की तरह निखर जाती है। तो पहले मैं निषेध बता दूं। हृदय रोगी और उच्च रक्तचाप वालों के लिए ये वर्जित है, अर्थात पूर्णतः मना है, और सब इसको कर सकते हैं। इसके लाभ सर्दी से होने वाले रोग जैसे खांसी, अस्थमा, टीबी, वो भी इसके करने से ठीक होती है। रक्त संचार की प्रक्रिया तेज होने से समस्त शरीर में शुद्ध रक्त प्रभावित होता है। रक्त शोधन की प्रक्रिया भी इससे तेज होती है। और लाभ मैं लिखकर आपको बता दूंगा। पहले मैं वो करके बता रहा हूं जिसने जो नए साधक हैं। प्राणायाम मुद्रा बायां हाथ घुटने पर रखने के बाद राइट साइड से इसमें भरना है, राइट से ही निकालना है। फिर लेफ्ट से भरना है, लेफ्ट से निकालना है। वो मैं आगे बताता रहूंगा। जैसे जो नए लोग हैं, इस तरह से उनको करना है। और पुराने लोगों वो अपनी सामर्थ्य अनुसार शक्ति से करेंगे। जितनी गिनती से हम दाएं से करेंगे उतनी गिनती से बाएं से करेंगे। और दाएं से भरकर बाएं से निकालना, बाएं से भरकर दाएं से निकालना, फिर दोनों हाथ घुटनों पर रखकर दोनों से भरना, दोनों से निकालना, ये सब गिनती इसकी बराबर होगी। आज मैं तीनों बंद लगाकर इनको नहीं करवाने जा रहा हूं, क्योंकि इस वीडियो को वो लोग भी देखेंगे जो बिल्कुल नए हैं, फ्रेशर हैं। तो इसको प्रारंभ करते हैं राइट साइड से। मैं इसको 10 की गिनती से ही करूंगा सारा। प्रारंभ, दाएं से भरना, दाएं से निकालना। अब मैं दाईं ओर से गहरा सांस भरूंगा और थोड़ा सा रोकूंगा और बाईं ओर से निकालकर मैं हाथ घुटने पर ले आऊंगा। फिर स्थिति लूंगा। इस बार मुझे बाएं से भरना है, बाएं से निकालना है। दस बार करने के बाद फिर मैंने बाएं से सांस भरा, यथासंभव रोका और अंगूठा हटाकर दाएं से निकाल दिया। फिर हाथ नीचे। आप आंखें बंद करके ही करना है इसको। अब मैं दाएं से भर बाएं से निकालूंगा, बाएं से भर दाएं से निकालूंगा। राइट साइड से भर लेफ्ट साइड से निकालना, लेफ्ट साइड से भर राइट साइड से निकालना। ये भी मैं 10 बार ही करने जा रहा हूं।
फिर हाथ में नीचे, यहाँ सांस को रोकना नहीं। आपको ज़्यादा देर बैठना है, जब तक मन करे। मैं अब दोनों हाथ घुटनों पे रख दोनों नासिका से करके दिखाने जा रहा हूं। पेट भी इसमें अंदर बाहर जाता है। दस बार करने के बाद मैं गहरा सांस भरूंगा और यथासंभव रोकूंगा। और इसको दोनों नासिका से ही बाहर निकाल दूंगा धीरे धीरे। पूरा सांस बाहर निकालकर यहां भी मैं रुक जाऊंगा। और धीरे से सांस को स्वतः भरने देना है और विश्राम में बैठना है ऐसे ही। और आए हुए आनंद को आपको लगातार देखना है जब तक आँख खोलने का मन ना करे। नए साधक इसके बाद कोई भी काम नहीं करना। चित्त या पीठ के बल लेटकर बिल्कुल हाथ पैरों को ढीला छोड़कर अपने नाभि के दर्शन करने हैं। जिस प्रकार भी सांस आ रहा है जा रहा है उस नाभि पर देखना है। और इसको सुबह सुबह करें। और जैसे मैंने बता दिया है, नए लोग इसको धीरे धीरे करें, क्योंकि ये सिर्फ सर्दियों में करने वाला प्राणायाम है। लेकिन डरना नहीं, इसको आप धीरे धीरे कर सकते हैं। इस प्रकार। पुनः नमस्कार, धन्यवाद।